एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी बर्तमान जो सूचना मिली आगामी 24 घंटा मध्य उत्तर बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि हो यार प्रभाव आसंता 24 तारिख वर्षार परिमाण आहरी बढ़िबार संभावना रही आसंता 24 घंटा मध्य प्रबल अति प्रबल वर्षा सहित घंटा प्रति 30 ରୁ 40 किलोमीटर वेगर पवन बहिबार संभावना थिबारु 21 जिला को पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी कर तेबे केउ जिला केते मात्रा विपद रही ताने संपूर्ण अपडेट जानिबा किंतु ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करूँ सांगमान सहित वीडियो बहु मात्रा शेयर करूँ आपण मैंने जब आम चैनल पर प्रथम थर पर वीडियो को देखुए ताहले आम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर आसुवा बेल आइकन दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखिए जहाद्वारा जब भी जेकोसी न्यूज रिलेटेड लाटेस्ट पाणीपाग सठिक सूचना आपण चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाइपर तेज चलते अब लेट नक बर्तमान खबर पर नजर पकेबा। बर्तमान जो सूचना मिली आगामी 24 घंटा मध्य उत्तर बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि हो यार प्रभाव में परवर्ती 48 घंटा मध्य उत्तर बंगोपसागर अंचल एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही आसंता 24 तारिख प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना रही 24 घंटा प्रबल अति प्रबल वर्षा और 30 ରୁ 40 किलोमीटर वेगर पवन बहिबा नहीं 21 जिला को पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुଯାଇଛି आसंता 24 तारिख में मयूरभंज बालेश्वर में अति प्रबल वर्षा संभावना रही अर्थात यह सब जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी कर किंतु बाकी समस्त जिले में प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कर सेहीपरि 27 तारिख पर्यंत राज्य में अनेक स्थान में प्रबल वर्षा संभावना थिबा नहीं सतर्क सूचना जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती कहते कि लघुचाप प्रभाव में समुद्र अशांत रही आशंका थिबारु जुलाई 24 ରୁ 27 तारिख पर्यंत मत्स्यजीवी मानकु समुद्र भितर को न जावाई बारण कर बर्तमान जो सूचना मिली आगामी 24 घंटा मध्य उत्तर बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि हो यार प्रभाव में परवर्ती 48 घंटा मध्य उत्तर बंगोपसागर अंचल एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही आसंता 24 तारिख प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना रही 24 घंटा प्रबल अति प्रबल वर्षा और 30 ରୁ 40 किलोमीटर वेगर पवन बहिबा नहीं 21 जिला को पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुଯାଇଛି आसंता 24 तारिख में मयूरभंज बालेश्वर में अति प्रबल वर्षा संभावना रही अर्थात यह सब जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी कर किंतु बाकी समस्त जिले में प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कर सेहीपरि 27 तारिख पर्यंत राज्य में अनेक स्थान में प्रबल वर्षा संभावना थिबा नहीं सतर्क सूचना जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती कहते कि लघुचाप प्रभाव में समुद्र अशांत रही आशंका थिबारु जुलाई 24 ରୁ 27 तारिख पर्यंत मत्स्यजीवी मानकु समुद्र भितर को न जावाई बारण कर